अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है सबका। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। अच्छा, कमेंट्स में ये बताएं कि किस किस ने अफ्रीकन ग्रे पैरट रखा हुआ है और इसका डीएनए क्या है। मैंने जो अफ्रीकन ग्रे पैरट रखा हुआ है इसका नाम स्मोकी है और इसकी एज है 11 मंथ। ये 3 मंथ का बेबी मैंने लिया था और ये बहुत फ्रेंडली है, बाइट वगैरह नहीं करता बिल्कुल भी। स्मोकी, स्मोकी, हेलो स्मोकी, हेलो, हेलो, आजा, आजा, गुड बॉय, गुड बॉय।